हेलो दोस्तों, माय डियर फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। दोस्तों, मैं इरफान मलिक और आज मेरे पास में है एंटॉर्क BS6 XT है। ये साइलेंट स्टार्ट वाला दोस्तों। गाड़ी कोई ज़्यादा नहीं चली है, बहुत कम चली है गाड़ी। और इसके इंजन में एक आवाज़ है, इस तरह की आवाज़ है जैसे कभी कभी कोई नट के अंदर वाशर खुली हुई पड़ी हो और वो खनखनाती हो कर कर की। तो मैंने सारी चीज़ें, पूरी बॉडी इसकी हम लोगों ने चेक कर ली है। पूरी बॉडी को चेक करने के बाद गाड़ी की फिर मैंने इसका सिलेंडर खोला। मैंने कहा हो सकता है इसका पिन टूट गई हो, पिस्टन वाली। लेकिन मैंने अब इसमें कैम को चेंज किया है दोस्तों। कैम मैं आपको दिखा देता हूँ, ये मेरी पुराने वाली कैम है। इसका जो डी कंप्रेसर का स्प्रिंग है तो ये ख़राब हो गया था इसका, आप देख सकते हो। मैंने इसके अंदर कैम चेंज कर दी है। इस समय पिस्टन की कोई पिन इसकी टूटी हुई नहीं थी, ना ही लूजिंग है पिन के अंदर। तो ये भी बिल्कुल ठीक है। ज़्यादातर यही होता है इस तरह की आवाज़ में, जो आवाज़ आ रही थी कि पिस्टन की पिन टूटी हुई होगी। लेकिन एक चीज़ को मैंने बहुत ध्यान से देखा है इसके अंदर, यहाँ टाइमिंग चैन चलती है और यहाँ पर टाइमिंग चैन इसकी टकरा कर चल रही है कभी कभी। ये ध्यान इसलिए मेरा पड़ा है क्योंकि एक बार मैंने इस गाड़ी में एडजस्टर को खोलकर टाइट करके अच्छे तरीके से सही करके तब लगाया था। इसकी आवाज़ 2 दिन के लिए बंद हो गई थी, लेकिन फिर से आवाज़ आने लगी। तो मैंने ध्यान किया कि यहाँ पे टाइमिंग चैन इसकी टकरा रही है कभी कभी। तो ये चीज़ें कब होती है, तो लाइन आउट हो गाड़ी की तब होगी, या फिर आपका जो एडजस्टर है, टाइमिंग चैन को जो एडजस्ट करने वाला सिस्टम है दोस्तों, वो ख़राब हो तब होगी। और कई बार ऐसा होता है कि चीज़ें ख़राब होती है लेकिन हम समझ नहीं पाते कि ये ख़राब है या सही है। तो इसके लिए मैं केवल ये करूँगा इसमें कि इसमें रेती लगाऊँगा। यहाँ से थोड़ा एल्युमिनियम का जो ये पार्ट है इसको मैं घिसूँगा और इसका टाइमिंग चैन एडजस्टर भी चेंज करूँगा और इसका सेंटर भी चेक करूँगा। तो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें। 100% इन 2-3 काम से ये मेरी गाड़ी की आवाज़, ये प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे दोस्तों। थैंक यू।